मैं डॉक्टर पीयूष जैन, सिवारा डिस्ट्रिक्ट बिजनौर। आपको एक अपना होम प्रोडक्शन के बारे में बताना चाहता हूँ। माजून कप कलंदर चटनी, जो कि गले में इन्फेक्शन, साइनसाइटिस, नज़ला, जुकाम, खांसी, बुखार, गले का इन्फेक्शन, किसी भी प्रकार की नई या पुरानी खांसी, बलगम, यहाँ तक कि टीबी तक में तुरंत फ़ायदा करती है। इसकी पहली खुराक लेने से ही मरीज़ को फ़ायदा होने लगता है और एक पुराने से पुराने रोग में भी एक डिब्बे से पूरी तरह सही हो जाता है। 95% इसका रेट है। क्या क्या पड़ा हुआ है इसका? क्या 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 प्रोडक्ट है? इसमें गुलनफ्शा, गाजवा, मलेठी, असली सूस, रब्बे सूस, खत्मी, गुले खत्मी, गुलनफ्शा, गाजवा, इसके अलावा अलसी, इसके अलावा अन्य 14 तरह के प्रोडक्ट और हैं। आपका एड्रेस क्या है? फुल एड्रेस क्या है आप? जैन जड़ी बूटी आयुर्वेदिक एंड यूनानी दवाखाना, शिवाजी मार्केट, सिवारा, जिला बिजनौर। कितने टाइम से दुकान है आपकी ये? हमारी 103 साल पुरानी दुकान है और लगभग 7 पीढ़ियों से यही काम होता आ रहा है लगातार जड़ी बूटियों का। आपका खुद का मैन्युफैक्चरिंग है? हमारा खुद का मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है और रजिस्टर्ड। ठीक।